ಸ್ತುಮಾವಿತ್ ಪಿಷಾವಹೈ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ. ವೇದೋ ನಿತ್ಯಮಧೀಯತಾಂ ತದುದಿತಂ ಕರ್ಮಸ್ವನುಷ್ಠೀಯತಾಂ ತೇನೇಶಸ್ಯ ವಿಧೀಯತಾಮಪಚಿತಿಃ ಕಾಮ್ಯೇ ಮತಿಸ್ತ್ಯಜ್ಯತಾಂ ಪಾಪೌಘಃ ಪರಿಧೂಯತಾಂ ಭವಸುಖೇ ದೋಷೋನುಸಂಧೀಯತಾಂ ಆತ್ಮೇಚ್ಛಾ ವ್ಯವಸೀಯತಾಂ ನಿಜಗೃಹಾತ್ ತೂರ್ಣಂ ವಿನಿರ್ಗಮ್ಯತಾಂ ಸಂಗಚ್ಚತ್ಸು ವಿಧೀಯತಾಂ ಭಗವತೋ ಭಕ್ತಿರ್ದೃಢಾಧೀಯತಾಂ ಶಾಂತ್ಯಾದಿಃ ಪರಿಚೀಯತಾಂ ದೃಢತರಂ ಕರ್ಮಾಶು ಸಂತ್ಯಜ್ಯತಾಂ ಸದ್ವಿತ್ವಾನುಪಸರ್ಪ್ಯತಾಂ ಪ್ರತಿದಿನಂ ತತ್ಪಾದುಕಾ ಸೇವ್ಯತಾಂ ಬ್ರಹ್ಮೈಕಾಕ್ಷರಮರ್ಥ್ಯತಾಂ ಶ್ರುತಿಶಿರೋ ವಾಕ್ಯಂ ಸಮಾಕರ್ಣ್ಯತಾಂ ವಾಕ್ಯಾರ್ಥಶ್ಚ ವಿಚಾರ್ಯತಾಂ ಶ್ರುತಿಶಿರಃ ಪಕ್ಷಸಮಾಶ್ರೀಯತಾಂ ದುಸ್ತರ್ಕಾಚು ವಿರಮ್ಯತಾಂ ಶ್ರುತಿಮತಸ್ತರ್ಕೋನುಸಂಧೀಯತಾಂ ಬ್ರಹ್ಮಾಸ್ಮೀತಿ ವಿಭಾವ್ಯತಾಂ ಅಹರಹರ್ ಗರ್ವಃ ಪರಿತ್ಯಜ್ಯತಾಂ ದೇಹೋಹಂ ಮತಿರುಜ್ಯತಾಂ ಬುದ್ಧಜನೈರ್ವಾದಃ ಸಮುತ್ಸೃಜ್ಯತಾಂ ಕ್ಷುದ್ವ್ಯಾಧಿಶ್ಚ ಚಿಕಿತ್ಸ್ಯತಾಂ ಅನುದಿನಂ ಭಿಕ್ಷೌಷಧಂ ಭುಜ್ಯತಾಂ ಸ್ವಾತ್ವನ್ನಂ ನತು ಯಾಚ್ಯತಾಂ ವಿಧಿವಶಾತ್ ಪ್ರಾಪ್ತೇನ ಸಂತುಷ್ಯತಾಂ ಔದಾಸೀನ್ಯಮೀಪ್ಸ್ಯತಾಂ ಜನಕೃಪಾನೈಷ್ಠುರ್ಯಮುತ್ಸೃಜ್ಯತಾಂ ಶೀತೋಷ್ಣಾದಿವಿಶಹ್ಯತಾಂ ಮಧುವೃಥಾ ವಾಕ್ಯಂ ಸಮುಚ್ಚಾರ್ಯತಾಂ ಏಕಾಂತೇ ಸುಖಮಾಸ್ಯತಾಂ ಪರತರೇ ಚೇತಸ್ಸಮಾಧೀಯತಾಂ ಪೂರ್ಣಾತ್ಮಾಸು ಸಮೀಕ್ಷತಾಂ ಜಗದಿದಂ ತತ್ಪಾದಿತಂ ದೃಶ್ಯತಾಂ ಪ್ರಾಕ್ಕರ್ಮ ಪ್ರವಿಲಾಪ್ಯತಾಂ ಚಿತಿಬಲಾನ್ನಾಪ್ಯುತ್ತರೈಶ್ಲಿಷ್ಯತಾಂ ಪ್ರಾರಬ್ಧಂ ತ್ವಿಹ ಭುಜ್ಯತಾಂ ಅಥ ಪರಬ್ರಹ್ಮಾತ್ಮನಾ ಸ್ಥೀಯತಾಂ. ಯಾಂ ಪರ ವೇದೋ ನಿತ್ಯಮಧೀಯತಾಂ ಸೇ ಅಥ ಪರಬ್ರಹ್ಮಾತ್ಮನಾ ಸ್ಥೀಯತಾಂ ತಕ್ ಜೋ ಹೇ ಹಮ್ ಲೋಗೋ ಕೋ ಲೇಕೇ ಜಾ ರಹೇ ಹೇ. ತೋ ವೇದೋ ನಿತ್ಯಮಧೀಯತಾ ಮತಲಬ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ? ವೇದ ಕೋ ರೋಜ್ ಪಡನಾ ಹೈ. ವೇದ ಕೋ ರೋಜ್ ಪಡನಾ ಮತಲಬ್ ಜೋ ಶಾಸ್ತ್ರ ಶ್ರುತಿ ಹೈ, ಜಿಸ್ಕೋ ಜೋ ಹೈ ಕೋಯಿ ಲಿಖಾ ನಹೀ ಹೈ, ವೈಸಾ ಜೋ ಗ್ರಂಥ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಜೋ ಅಧಿಕಾರಿ ಪುರುಷ ಉಸ್ಕೇ ಲಿಯೇ ಜೋ ಅಧಿಕಾರಿತ್ವ ಜೈಸಾ ಪ್ರಾಪ್ತ ಕರ್ನಾ ಹೈ ವೈಸಾ ಅಧಿಕಾರಿ ಪುರುಷ ಉಸ್ಕೋ ಪಡನಾ ಹೈ. ಓ ಬಿ ವಿಹಿತ ಸಮೀಪೆ ಅವಿಹಿತ ಸಮೀಪೆ ನಹೀ ಹೈ. ಓ ಉಪದೇಶ ಪೆಹಲೇ ದಿಯಾ ಥಾ, ಬಾದ್ ಮೇ ಪಡ್ನೆ ಸೇ ಕಾಫಿ ಹೈ ಕ್ಯಾ? ಕುಚ್ ವಿಷಯ ಜೊ ಹೈ ಪಡ್ನೆ ಸೇ ಕಾಫಿ ಹೈ, ಕುಚ್ ವಿಷಯ ಜೊ ಪಡ್ನೆ ಕೆ ಬಾದ ಕರ್ನೆ ಸೇ ಜೊ ಹೈ ಫಲ ದೇತಾ ಹೈ. ತೋ ಯಹಾಂ ಪರ್ ವೇದ ಕೋ ಪಡ್ನೆ ಸೇ ಮಾತ್ರ ಕಾಫಿ ನಹೀ ಹೈ, ವೇದ ಮೇ ಜೊ ಬತಾಯಾ ಗಯಾ ಕರ್ಮ ಉಸ್ಕೋ ಬಿ ಕರ್ನಾ ಹೈ. ತತ್ ಉದಿತಂ ಕರ್ಮ ಹೈ ಸ್ವನುಷ್ಠಿಯತಾಂ, ಓ ಬಿ ಕೈಸಾ ಕರ್ನಾ ಹೈ? ಸುಷ್ಟು ಅನುಷ್ಠಿಯತಾಂ, ಢಂಗ ಸೇ ಕರ್ನಾ ಹೈ. ಠೀಕ್ ಹೈ, ಬಹುತ್ ಬಢಿಯಾ ಢಂಗ ಸೇ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕರ್ಮ ಕರ್ ರಹೇ ಹೈ. ಉಸ್ಕೆ ಆಗೆ ಕ್ಯಾ ಕರ್ನಾ ಹೈ? ತೇನೇಶಸ್ಯ ವಿಧೀಯತಾಂ ಅಪಚಿತಿಹಿ, ಅಪಚಿತಿಹಿ ಪೂಜಾ ರೂಪ ಮೇ ಜೊ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಈಶ್ವರ ಕೋ ಸಮರ್ಪಣ ಕರ್ನಾ ಹೈ, ಓ ಜೊ ಕರ್ಮ ಕೋ. ಠೀಕ್ ಹೈ, ಓ ಬಿ ಹೋ ಗ್ಯಾ ಹೈ. ಉಸ್ಕೆ ಬಾದ ಕ್ಯಾ ಕರ್ನಾ ಹೈ? ಕರ್ಮ ತಬ್ ಜೊ ಹೈ ಜೋ ಬಿ ಕರ್ಮ ಕರ್ತೇ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಸಬ್ ಸಮರ್ಪಣ ಕರ್ತೇ ಜಾಯೆಂಗೆ. ತೋ ವಹಾಂ ಪರ್ ಬಿ ಕ್ಯಾ ಹೈ? ಸಬ್ ಕರ್ಮ ನಹೀ ಕರ್ನಾ ಚಾಹಿಯೇ, ಸಬ್ ಕರ್ಮ ಕೋ ಜೊ ಹೈ ವಹಾಂ ಪರ್ ವಿಹಿತ ಜೊ ಕರ್ಮ ಹೈ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಅಭಿ ಥೋಡಿ ಥೋಡಿ ಸೇ ಜೊ ಹೈ ಯಹಾಂ ಸೇ ಕರ್ಮ ಸಂಬಂಧಿ ಸೇ ಜೊ ಜ್ಞಾನ ಸಂಬಂಧಿ ವಿಷಯ ಪೇ ಜಾ ರೇ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕಿಸಿ ಕೋ ಜೊ ಹೈ ಸೀದಾ ಕರ್ಮ ಸೇ ಜ್ಞಾನ ಪ್ರವೃತ್ತಿ ಮೇ ಜೊ ಹೈ ಅಧಿಕಾರಿ ನಹೀ ಹೈ. ತೋ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಪೆಹಲೇ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಆಗೇ ಜಾಕೆ ಜೊ ಹೈ ಕಾಮ್ಯೇ ಮತಿಸ್ತ್ಯಜ್ಯತಾಂ ಸೇ ಜೋ ಹೈ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕೋ ಯಾ ತೇನೇಶಸ್ಯ ವಿಧೀಯತಾಂ ಸೇ ಜೊ ಹೈ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕೋ ಪ್ರಾರಂಭ ಕರ್ ಸಕ್ತೆ ಥೆ. ಮರ್ ವೇದೇ ವೇದೋ ನಿತ್ಯ ಮಧೀಯತಾಂ ಕರ್ನೆ ಕಾ ತಾತ್ಪರ್ಯ ಕ್ಯಾ ಹೈ? ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಕೋ ಢಂಗ ಸೇ ಕರ್ಮ ಕರ್ವಾಕೆ ಉಸ್ಕೆ ಬಾದ ಉಸ್ಕೋ ಛೋಡ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ, ಹಮ್ ಸೇ ಉಸ್ಕೋ ಚುಡ್ವಾನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ. ನಹೀ ತೋ ಕ್ಯಾ ಹೈ, ಕುಚ್ ಬಿ ನಹೀ ಕರ್ತೆ ಹಮ್ ಲೋಗ್, ಛೋಡ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ತತ್ಪರ ಹೋ ಜಾತೆ ಹೈ ಸಬ್ಕೋ. ತೋ ವೋ ನಹೀ ಹೋನಾ ಚಾಹಿಯೇ. ಆಜ್ ಬಿ ಜೊ ಹೈ ಸುನೆ ಹೈ ಕೃತ ಉಪಾಸ್ತಿ, ಕೃತ ಉಪಾಸ್ತಿ ನಹೀ ಹೈ ತೋ ಕಿತ್ನೆ ಬಿ ಜೊ ಹೈ ಉಲ್ಟಾ ಬಿ ಆಪ್ ಖಡೆ ಹೋಕೆ ಪಾನಿ ಪೀನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ಕೋಶಿಶ್ ಕರೋ, ಕುಚ್ ನಹೀ ಹೋ ಪಾಯೇಗಾ. ತೋ ಇಸ್ಲಿಯೇ ತೇನ ಈಶಸ್ಯ ವಿಧೀಯತಾಂ, ವೋ ಕರ್ಮ ಜೋ ಕರ್ ರಹೇ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಈಶ್ವರ ಕೆ ಪ್ರತಿ ವಿಧಾನ ಕರ್ನಾ ಹೈ ಪೂಜಾ ಅರ್ಥ ಮೇ ಪೂಜಾ ಪೂಜಾ ಸ್ವರೂಪ ಮೇ. ಔರ್ ಕಾಮ್ಯೇ ಮತಿಸ್ತ್ಯಜ್ಯತಾಂ, ಜೋ ಕಾಮ್ಯ ಕರ್ಮ ಹೈ ಉಸ್ಮೇ ಬುದ್ಧಿ ಕೋ ತ್ಯಾಗ ಕರ್ನಾ. ವೇದ ಮೇ ಜೋ ಬಿ ಕರ್ಮ ಬತಾಯ ಉಸ್ಕೋ ಸಬ್ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಜರೂರತ್ ನಹೀ ಹೈ.
काम्य जो कर्म है, काम्य कर्म जो पुत्र कामेष्टि, सहकारी रिष्टि, स्वर्ग काम यजत इत्यादि बहुत से जो है काम्य कर्म है, वो सब काम्य कर्म को जो है छोड़ दो। ठीक है, छोड़ के क्या करना है, पाप उगह परिधूयताम। काम्य कर्म को छोड़ने से मतलब आप जो है और भी कर्म जो है समूह नहीं कर रहे हो, इकट्ठा नहीं कर रहे हो, तो इसलिए अभी जो कर्म किया है पहले से उसको जो है परित्याग करने के लिए प्रवृत्ति में जाना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना है, पाप उगह परिधूयताम, पाप जो समुद्र है उसको परिधूयताम, पूर्ण रूप से जो है उसको धुलाना है, मतलब अपना चित्त को जो है साफ करना है। ठीक है, भव सुखे दोषो अनुसंधीयताम, जब पाप जो है हृदय से पूर्ण रूप से निवृत्त होता है तभी जो है मन में भव सुखे दोषो अनुसंधीयताम, ये जो अगला उपदेश है उसके लिए प्रवृत्ति हो पाएगा। नहीं तो क्या है, सब जो सर्वत्र जो सुख दिखाई पड़ता है वो सब सुख क्या है, सुख रूप में ही दिखाई पड़ता है, उसमें दोष दृष्टि नहीं हो पाएगा। इसलिए इसको जो पढ़ाते वक्त कहा था योगियों के लिए जो है अक्षपात्र कल्पवत योगिना शब्द प्रयोग करके जो योगी को जो है सामान्य छोटी सी दूसी भी जो धूली भी कैसा जो है उनको आँख में जब लग गया तो जैसा जलन होता है शरीर में तो बहुत मृदु होता है, बहुत आनंद देता है, वैसा जो है उसको बताए थे। तो भव सुखे, वो जो कर्म इत्यादि करके छोड़ने के पश्चात मन में जो जो अहंकार इत्यादि जो मल है उसको जो है निवारण करने के पश्चात आपको जो है ये अधिकारी तो प्राप्त होता है, क्या है, संसार सुख में कुछ भी सुख नहीं है, सुख नामक कुछ भी नहीं है, इसलिए उसको करना है पहले, उसमें दोष ये संसार जो ये जो सुख सुख विषय है ये कैसा है, इसके अर्जन में इत्यादि जो है अर्जने दुखम वे दुखम शय दुखम बोल के जो है सब और जो है दुख मात्र है संसार में जो भी सुख प्राप्त करते हैं। तो ठीक है, दोष देख लिया है, दोष देखने के बाद दोष देखते रहो जिंदगी भर, ये ठीक नहीं है, ये क्या है, इससे ऐसी अच्छा है, ये ठीक नहीं, इतना छोटा क्यों है, ये इतना लंबा क्यों है, मतलब दुनिया भर का जो है सब विषय में ये ऐसा है तो ऐसा क्यों है, वैसा है तो वैसा क्यों है, मतलब आप वितंडावादी हो जाएंगे। सब में जो है दोष मात्र देखना है और अच्छाई कोई विषय भी कोई भी विषय देखने के लिए क्षमता नहीं होगा, तब जो है आप ऐसा ही चलते रहेगा तो आप मन का जो है तनाव से पागल हो जाएंगे। तो इसलिए क्या है, पहले दोष देखना है कितना तक, संसार दोष बस, ये क्लिप ठीक नहीं है, ये रिकॉर्डर ठीक नहीं है, ये कपड़ा ठीक नहीं है, ये माइक ठीक नहीं है, ऐसा एक एक करके क्यों देख रहे हो, संसार सारा जो है एक समय उड़ा दो, वो जो है दोषयुक्त ही है। पहले उसके लिए क्या है, तो दो चार जो हमें सुख देने वाला विषय है उसमें देख देने दोष देने का जो है आदत पड़ना चाहिए। सीधा सीधा एकदम जो है उड़ा नहीं सकते है, पहले दो चार जो विषय है हमें बहुत ही प्रिय है उसमें दोष देखने का आदत है तभी छोड़ सकते हैं। इसलिए क्या है, दक्षिण से जब काशी जाते हैं, काशी जाते वक्त काशी में जाने के लिए जो है एक विधान कहते हैं, क्या विधान है, काशी जब चले गए हो काशी से जब वापस आते हैं तब आपको जो प्रिय एक फल, प्रिय एक सब्जी, प्रिय एक चीज, ऐसा बहुत से जो जो प्रिय है वैसा एक एक को छोड़ के आना है, छोड़ के आते हैं, मतलब हमें जो प्रिय वस्तु है उसमें दोष दे के या उसको छोड़ने का हिम्मत है तो वो पहला जो है संन्यास पथ के लिए तैयारी है। तो वहाँ से क्या है, आत्मेच्छा व्यवसितम, आत्मनि इच्छा, आत्मा क्या है, वो कैसा प्राप्त होवे, ये संसार तो कुछ है ही नहीं, ये जो है नश्वर है, ये बुद्धि होने के बाद जो है आत्मा में प्रवेश होगा, आत्मा इच्छा जो है उसमें जो है निश्चय करना है। निश्चय करने से जो है आत्मा का इच्छा में आत्मा के ऊपर इच्छा जो है उसको निश्चय करने से क्या है, निज गृहा तूर्णम विनिर्गम्यताम, तुरंत जो है घर से भाग जाओ मत बात नहीं है, हम लोग इसको अच्छे से विचार किए, जो सामूहिक बंधन है उससे भाग जाना है, घर में बैठे बैठे भी जो है हमको जो है समूह बंधन छूट सकता है, और घर छोड़ के बाहर भागने के बाद भी जो है ये पूरा समूह बंधन हमको दबा सकता है, इसलिए समूह सामूहिक जो बंधन है उसको त्यागना है यहाँ पर। ठीक है, अभी घर छोड़ के सामूहिक बंधन को छोड़ के ये अभी
बीच सड़क पे है, अभी क्या करना है? तब कह रहे हैं संगत सत्सु विधीयताम, संग रखना है। किनके पास संग रखना है? दुर्जनों के पास नहीं है, सज्जनों के पास। संगत सत्सु, सत्सु मतलब क्या है? वहां पर बताए थे जो सत ब्रह्म इसको जो है अनुभव पूर्वक जानता है या जानता है, सत ही ब्रह्म है, इसमें निष्ठा है या सत ब्रह्म है यह जानता है, तो दोनों सत है, उन लोगों के पास जो है संग रखना है। किस लिए है? तभी जो है वो सत विषय के बारे में बात करेंगे और सत विषय में ही लगे रहेंगे। तो इसलिए संगच्छत्सु विधीयताम, ठीक है। उसके बाद क्या करना है? वो इतना काफ़ी है? नहीं काफ़ी है। तो क्या करना है? भगवतो भक्तिर दृढ़ाधीयताम, भगवान में जो है भक्ति भी करना चाहिए। वो सब कर्म छोड़ दिया, भक्ति भी छोड़ दिया। भक्ति कैसा छोड़ सकते हैं? भक्ति ही मालूम नहीं है तुम्हें क्या भक्ति है बोल के, तो इसके पहले भक्ति करना है। दृढ़तरम वो भी कैसा बताए है? सामान्य भक्ति नहीं बताए है। भगवतो भक्ति ही दृढ़ाधीयताम, बहुत दृढ़ रूप से जो है भगवान के प्रति भक्ति होना चाहिए, निष्ठा होना चाहिए। जो भी भगवत सृष्टि में है वो सब सही है, भगवान का जो सृष्टि, भगवान का इच्छा ही यहाँ पर प्रबल है, उसको स्वीकार करने का हिम्मत। भगवतो भक्ति दृढ़ाधीयताम, तभी जो है शमदमादि उत्पन्न हो सकता है। सहन करना है इंद्रिय का जो विषय, तितिक्षा इत्यादि के बारे में कहते हैं, इंद्रिय में जो भी जो सुख दुख इत्यादि जो भी होता है उसको तितिक्षा करो, तितिक्षा करो। कहाँ से तितिक्षा आएगा? तितिक्षा तभी आएगा जब इसके सब जो है भगवान का सृष्टि है, भगवान का ही खेल है, भगवान का ही लीला है, ये स्वीकार करने के लिए हम लोगों को हिम्मत हो। और तब होता है जब भगवान में भक्ति दृढ़तर होता है। ये जब ये जो आधा पूधा जो है भगवान के ऊपर भक्ति है, तब क्या है, हम लोग भगवान का जो है मूर्ति को भाग फेंक देंगे एक, या भगवान को जो है खोसने लगेंगे, ये क्या है बेकार की है, हाँ ऐसा कर दिया है, इतना पूछ रोज पूजा करता हूँ, हाँ ऐसा जो है मुझे इतना दुख दे दिया बोल के जो है खोसने लगेंगे। तो इसलिए क्या है, भगवतो भक्ति दृढ़ाधीयताम। उसके बाद क्या करना है? भगवान में भक्ति ठीक है, ये नहीं है। शांति आदि परिचयताम, ये जो शमदमादि आगे जो अंग बताए हैं, शमादि शिक्षा संपत्ति, वो सब जो है धीरे धीरे से परिचयताम पूर्ण रूप से प्राप्त करना है। एकदम झटके से नहीं हो पाएगा, वो धीरे धीरे से जय क्रम से उसको प्राप्त करना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है? दृढ़तरम कर्माशु संत्यज्यताम, दो बार दृढ़ बताए हैं। एक जो है भगवान में भक्ति दृढ़ करना है, दूसरा अभी क्या है, कर्माशु संत्यज्यताम, कर्म आशु संत्यज्यताम, भगवान में भक्ति कर दे और शांति आदि सब जो है प्राप्त कर लिए है तुरंत, आशु शीघ्रम तुरंत, तुरंत क्या करना है, ये जो कर्मों को छोड़ देना चाहिए। किस कर्मों को? अभी जो भक्ति तक कर रहे थे वो सब कर्मों को छोड़ देना चाहिए। क्यों? आपको जो शास्त्र में प्रवृत्ति होने के लिए जो अधिकारित्व है वो अधिकारित्व अभी प्राप्त हो रखा है, तो इसलिए उसको त्याग के क्या करना है, सद विद्वान उपसर्प्यताम, एक गुरु के पास ही जाना है, पुस्तक उठा के पढ़ना नहीं है, बैठ के जो है अपने आप में विचार नहीं करना है, वहाँ जाके गुरु के पास ही जाके जो है ये शास्त्र को सुनना है। इसलिए सद विद्वान उपसर्प्यताम, सत मतलब क्या है, जान लिए, उसको जानने वाला विद्वान है, उस विद्वान के पास जाना है, विदज्ञान है वो जो ज्ञान वाला है उनके पास जाना है, ठीक है। उनके पास चले गए, क्या करना है, तब कहते हैं साल हो गया है पता नहीं है, ऐसा ऐसा घूम रहा था यहाँ वहाँ जो है भटक रहा था और धक्के खा रहा था, तो ठीक है अभी जो है आपके पास आ गया, तो अभी जो है वो आत्मा जो ब्रह्म है जिसके बारे में मैं, वो थोड़ा बता दीजिए, ऐसा जाके सीधा मत पूछो। तो क्या करना है, तत्पादुका सेव्यताम, तत्पादुका सेव्यताम, सीधा बताने से जो है हाँ ठीक है सेवा हो गया ना, हाँ हो गया, एक बार दबाया सेवा हो गया ना हो गया, अभी बताओ, नहीं, अनुदिनम तत्पादुका सेव्यताम, प्रतिदिनों हर दिन जो है उनका सेवा करना है पादुका का, तब वो संतुष्ट हो के जब, अच्छा बेटा इतना दिन से जो सेवा कर रहे हो तुम्हें क्या चाहिए, जब पूछेंगे तब क्या करना है, ब्रह्म एकाक्षरम अर्थ्यताम, प्रार्थ्यताम, क्या प्रार्थना करना है, ब्रह्म एकाक्षर ब्रह्म जो है उस परमात्मा तत्व के बारे में पूछना है, तब
श्रुति शिरो वाक्यम समाकर्णितम, उसके लिए क्या करना है, ब्रह्म एकाक्षर अर्थताम, और वो एकाक्षर ब्रह्म को क्या कहना है, ओम, बस एकाक्षर प्रार्थना किया और एकाक्षर बता दिया, बात नहीं है। ओम समझने के लिए जो जिंदगी भर के कसरत करना पड़ता है, तो वो कैसा, वहाँ वो कैसा प्रारंभ होता है, उसके लिए कहते हैं श्रुति शिरो वाक्यम समाकर्ण्यताम वेदांत वाक्य। श्रुति शिर है वेदांत, वेदांत वाक्य जो है उसको सम्यक आकर्ण्यताम, आकर्ण्यताम सिर्फ नहीं कहा है, सुन लो नहीं है, ढंग से सुनो बताया है, शास्त्र को ढंग से सुनने के बाद। कल जो है उसमें विज्ञान भगवान क्या किए, जो कान शास्त्र को श्रवण नहीं करता है वो कान ही नहीं है, वो रह के भी फेंक कोई काम का नहीं है। तो इसलिए क्या कहते हैं, सम्यक आकर्ण्यताम श्रुतिशिर वाक्यम, वो श्रुति में जो वाक्य बताया है वो सब वाक्यों को जो है ढंग से सुनना है, अवान्तर महावाक्य इत्यादि भेद से जो है वाक्यों को देखे हम लोग, ठीक है, वो सुन लिया है। सुनने के बाद यार पहले ही तो कह रहे थे आप, पहले जो है वेदो नित्यम अधीयताम सुन लिया है, उसके बाद तदुद्यन कर्म सुनिष्ठियताम, वैसा यहाँ पर ये ज्ञान मार्ग है, यहाँ सुनने काफ़ी है, दूसरा कुछ करने का जरूरत नहीं है, एक पंक्ति ऐसा आता है, यहाँ शास्त्र सुनना मात्र काफ़ी है, क्योंकि श्रवण करना है बस, बाकी आगे कुछ करने का जरूरत नहीं। तब कहते नहीं है, वाक्यार्थस्य विचार्यताम, वाक्य का अर्थ क्या है उसको विचार करना है, वाक्य का अर्थ के लिए पदार्थ ज्ञान, पद पदार्थ ज्ञान हेतु है, इसलिए जो है उसके ज्ञान प्राप्त करना है, तत्त्वमसि इत्यादि वाक्य का विचार करना है, वाक्यार्थ विचार का मतलब महावाक्य का विचार करना है। महावाक्य का विचार करने के लिए जो है हम लोग क्या किए थे, सीधा वाक्यार्थ विचार नहीं कर सकते, उसके लिए जो है कैसा कहाँ पर खड़े होके हम लोग वाक्यार्थ विचार करना है इसको भी देखना है। तो उसके लिए उदाहरण क्या दिया था, जो महात्मा कहानी बीच बीच में बहुत कहानी बताया था, एक एक में जो एक एक कहानी मेरे जिंदगी में जो हुआ है वो ये एक एक है, ये सब कहानी सुनाने के लिए नहीं है, वहाँ पर जो विषय है उसको याद रखने के लिए, अच्छा वो कहानी के साथ संबंध है ये, तो वहाँ पर बताया था वाक्यार्थस्य विचार्यताम। तो एक महात्मा जाके जो है मंच पे बैठ गए, मंच पे बैठने के बाद जो है वो पूछे, अरे क्या बात करना है ईश्वर के बारे में, ईश्वर के बारे में बात करना है मतलब उनको सिद्ध करने के लिए या असिद्ध करने के लिए, निराकरण करने के लिए, कैसा ईश्वर के बारे में बात करना है। तो ऐसा यहाँ पर भी क्या है, वाक्यार्थस्य विचार्यताम, मतलब किस स्तर पे खड़े होके में जो है बात करना है, वो महात्मा का प्रश्न था, वैसा यहाँ पर वाक्यार्थ का विचार करना है तो किस स्तर पे खड़े होके, क्योंकि वेदांत को जो है द्वैत मानते हैं, विशिष्टाद्वैत मानते हैं, द्वैताद्वैत वो ये बोल के जो है दुनिया भर का विषय, अद्वैत छोड़ के, जो कि वेदांत अद्वैत छोड़ के दूसरा कुछ नहीं है ये बता चुके हैं। तो तब क्या करना है, श्रुति शिरः पक्ष श्रम समाश्रियताम, कहाँ पर खड़े होना है, श्रुति शिरः वेदांत का जो है पक्ष, वेदांत जो भी सिद्ध करता है उस पक्ष को, एकमेवा द्वितीयम नेह नानास्त नानास्ति किंचन इत्यादि वाक्यों के आधार पर उस पक्ष को प्राप्त करके वहाँ से वार करना है, ठीक है, आप जो है मेरे साथ है या शत्रु के साथ है आप तय कर लो, उसके बाद जो है जैसा व्यवहार होना है वैसा व्यवहार होगा। तो अभी क्या है, श्रुति शिरः पक्षः, मैं जो है वेदांत जो बताते हैं उसी पक्ष को जो है समाश्रय करूँगा, दूसरा कुछ नहीं है। उसके आगे क्या कह रहे हैं, ठीक है अभी पक्ष समाश्रय तो कर दिया है, करने से जो है सब ठीक हो गया क्या, तो यहाँ होके जैसा कहते हैं यहाँ जिस थाली पे जो है खाते हो उसी थाली को छेद करते हो, ऐसा ऐसा यहाँ पर कहावत है, वैसा शास्त्र श्रुति पक्ष तो श्रुति शिर का जो पक्ष तो ले लिया है ये, मगर वहीं बैठ गए, ये क्यों ऐसा बैठा करते हैं लोग। शंकर भाष्य पढ़ने के पश्चात जो है भगवान भाष्यकार का इतना मृतमय वाक्य है, हम लोग उद्धार करने के लिए कैसा भी करेंगे बोल के जो है उन एक एक जगह पे एक एक कह के जो है वो बताए, बाद में जो है यहाँ ऐसा बताया वहाँ वैसा बताया, उसके लिए एक विमर्श या जरूरत है, मतलब हम लोगों को उद्धार करने के लिए एक एक विषय भिन्न भिन्न रूप से विचार कर रहे हैं, उसमें जो है श्रद्धा नहीं है, श्रुति सिर्फ पक्ष समाश्रय नहीं कर रहे हैं, इसलिए पक्ष समाश्रय कर रहा हूँ मैं, वेदांत ही समझना चाहता हूँ, इसमें जो इतना भेद है, भेद है तो दुस्तर का सुविरम्यताम, उस भेद को समन्वय करने के लिए कैसा है वो देखो, वहाँ पर जो है उंगली लगाने के लिए नहीं है, वो जो है दोष दिखाने के लिए नहीं, इसलिए कह रहे हैं दुस्तर्क सुविरम्यताम, दुस्तर्क जो है दोषयुक्त तर्क जो है श्रुति विरोध तर्क जो है उससे सुविरम्यताम,
रम्यता विरम्यताम नहीं है, सुविरम्यताम पूर्ण रूप से जो है छूट जाना चाहिए वो दुस्तर्क को। मतलब क्या बता रहे, तर्क ही नहीं करना, यही तो बात है। छोड़ दिया हमें तर्क, तर्क नहीं करोगे तो क्या करोगे, कुछ नहीं करते हो, कुछ नहीं कर सकते है। क्योंकि आगे जो विचार है वाक्यार्थस्य विचार्यताम जो प्रारंभ किए थे, वो वाक्यार्थ को विचार करना है तो तर्क चाहिए आपको। जो है तर्क छोड़ दो बोल के, दुस्तर्क को छोड़ दे बोला तो पूरा तर्क को छोड़ना नहीं चाहिए। इसको बताने के लिए आगे क्या कह रहे, श्रुतिमतस्तर्क को अनुसंधिताम, श्रुति सम्मत तर्क को जो है उपयोग करना ही पड़ेगा, तभी जो है मन शांति, जब ये जपादि के कारण जो है जब शांति प्राप्त होता है, श्रुति सम्मत तर्क जब लगाएंगे तब जो है एकदम क्लियर हो जाएगा बात। नहीं तो क्या है, आप जो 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 साधना करते हैं, साधना करके करके जो है वो अंतिम स्तर पर जहाँ पर कुछ दिखाई नहीं पड़ता है, अंधेरा तो नहीं कहूँगा, जहाँ पर कुछ दिखाई नहीं पड़ता है, वैसा जो किसी को जो प्रकाशमय रूप में आया तो क्या फर्क है, तो वहाँ पर कुछ दिखाई नहीं पड़ता है वैसा एक आनंद अनुभव आएगा। वो आनंद अनुभव आत्मानुभव नहीं है, क्योंकि वहां भी अनुभविता में भिन्न हो जो अनुभव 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 करने का विषय से, तो इसलिए क्या है द्वैत है। इसलिए इसका इस अनुभव के भी पीछे जो आधार रूप क्या है उसको विचार करना है। इसलिए क्या करना है, श्रुति मतस्तर्क को अनुसंधियताम, श्रुति सम्मत तर्क को जो है अनुसंधान करना है, उसके पीछे लगना है। ठीक है, तब वो भी अनुसंधान कर दिया है, उसके पास उसके पश्चात क्या करना है, ब्रह्मास्मीति विभाव्यताम विशेषण भाव्यताम, ब्रह्म में हूँ मैं ही ब्रह्म हूँ, ये जो भावना विशेष रूप से करना है। मतलब जो दूसरे भावना से दूसरे चित्तवृत्ति से भेद नहीं होता है वैसा जो है भावना करना है। ठीक है, उसके बाद क्या कर रहे हैं, अहर हर गर्व परित्यज्यताम, ये जो करने के बाद जो है देखो मैं जो है रोज ब्रह्मास्मि ऐसा जो है साधना करता हूँ, मानन मनन निध्यासन करता हूँ, ये लोग सब बेकार के जो है करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, ऐसा जो है दूसरे के प्रति द्वेष भाव लेके अपना गर्व को दिखाओ मत। अहर अहर गर्व परित्यजाम, प्रतिदिन जो है गर्व, गर्व छोड़ना इतना सामान्य बात नहीं है, इसलिए क्या कह रहे हैं, अहर अहर गर्व परित्यजताम, प्रतिदिन जो है गर्व को छोड़ो। तो गर्व को छोड़ दिया मैंने तो क्या होगा उसके बाद, तो कहते हैं देहो हम मति रुज्यताम, देहे अहम इति या देहो अहम, मैं शरीर हूँ या शरीर में मैं हूँ, ऐसा जो भी बात है उस बुद्धि को जो है रुज्यताम उज्यताम त्याग देना चाहिए। मैं शरीर हूँ ये बुद्धि को जो है पूर्ण रूप से त्याग देना चाहिए। ठीक है, वो भी कर दिया मैंने, तब क्या करना है, मैं तो शरीर भी नहीं हूँ ऐसा छोड़ दिया, हाँ ये क्या है आप लोग ऐसा करते हैं, तो जाके जो है जो विद्वान लोग है, अभी भी कुछ नहीं हो रहा है वैसा आपने ऐसा कहा था बोल के जो विद्वान लोगों से बुध जन ही वाद परित्यज्यताम, समुद्रजताम आया है पाठ भेद परित्यज्यताम, बुध जनों के पास जो वाद विवाद है उसको छोड़ दो, या बुध जन जो है वो वाद विवाद नहीं करना है। तो क्योंकि आप जो है अभी देह का बुद्धि जो है देह में मैं हूँ ये बुद्धि जो है अहंता महंता को छोड़ दिए, तो आप भी बुद्ध जन हैं, तो बुद्ध जन ही वाद परित्यज्यताम। आगे जाके ठीक है, ये अभी जो है मैं निधिध्यासन ही कर रहा हूँ, अभी जो है कुछ नहीं करूँगा, ऐसे ही बैठे रहोगे तब जो है शरीर यात्रा नहीं चलेगा। जब तक परिनिष्ठित ज्ञान जो है परिनिष्ठित होता है, पूर्ण रूप से निष्ठा नहीं होता है, तब तक जो है शरीर को पालन पोषण करना धर्म है। क्योंकि ये जो है शरीर क्या है, एक मंदिर जैसा है, एक मंदिर जैसा है, और मंदिर में क्या है भगवान विराजमान है, तो भगवान को पूजा करने के लिए मंदिर को भी आप साफ रखना है। मंदिर खंडर पड़ा तो क्या फर्क है, भगवान को जो पूजा नित्य करता हूँ ना ये बात नहीं चलेगा, तो इसलिए ये जो मंदिर को भी जो है संभालना पड़ता है, तभी भगवान सुरक्षित रहेंगे, भगवान को जो सुरक्षित पा सकते हैं। इसलिए क्या है, क्षुद व्याधिश्च चिकित्स्यताम, क्षुद और व्याधि, क्षुद रूपी जो व्याधि दोनों अर्थ में ले सकते हैं ये बताए थे, उसको जो चिकित्सा करना है, जैसा व्याधि को चिकित्सा करते हैं वैसा भूख को भी चिकित्सा करना है। मतलब व्याधि के लिए जो है आपको दवाई दिया जाता है, सुबह एक गोली, दोपहर में एक गोली, शाम में एक गोली, मतलब कुल मिला के तीन गोली। ठीक है, खाते हो कि नहीं, हाँ खाता हूँ, कैसा तीन गोली एक साथ, आप तीन गोली बताइए, सुबह एक
दोपहर में रात में क्यों खाना है, एक ही साथ खा लेता हूँ, ऐसा नहीं चलेगा। क्षुत व्याधिश्च, व्याधि के जो है नियम है उसमें दो विषय बताया, एक दवाई लेना दूसरा पथ्यादि, दोनों तरह से जो है उसको चिकित्सा करना है। मतलब मैं जो है साधना मार्ग में हूँ बोल के जो है पीछे ये जो भोग आदि विषय का जो है उसको भी पकड़ नहीं सकता हूँ, उसको छोड़ना है, वो पथ्य है, और साधना पथ में जो जा रहा हूँ उसके लिए जो आवश्यकता है उसको स्वीकार करना है, दोनों हाथ से स्वीकार कर लो। तो क्षुद व्याधिश्च चिकित्स्यताम, शुद्ध और व्याधि को जो चिकित्सा करना है, क्षुद इव व्याधि को भी चिकित्सा करना है, ठीक है। आगे बात क्या है, अनुदिनम भिक्षौषधम भुज्यताम, प्रतिदिन जो है भिक्षा का औषधि, भिक्षा का दवाई, भिक्षा एव औषधम, अत्र भिक्षा ही जो दवाई रूप में उसको जो है खाना है, या अनुदिनम भिक्षा औषधम च भुज्यताम, क्योंकि वहाँ शुद्ध और व्याधि दोनों को भिन्न रूप में देखे, तब यहाँ पर भी क्या है भिक्षा और औषधि दोनों को जो है जब तक चाहिए तब तक लेना है, ठीक है। तो आगे जाके ठीक है मैं तो खाना है, अरे खाना है तो ठीक से खाओ, आज जो है उसका सब्जी बनाओ, आज को नहीं नहीं उसको ऐसा बना के ऐसा करके उसको पहले तड़का मारना है, उसके बाद नहीं नहीं उसके बाद तुरंत सब्जी नहीं डालना है, पहले जो है तड़का मारने के बाद जो है थोड़ा दाल डालना है, टमाटर डालना है, उसको जो है थोड़ा भून लो, उसके बाद जो है उसमें सब्जी डालो, नमक अंतिम में डालो, ये सब जो है जीवा इतना जो है बड़ा है, और जीवा बड़ा भी नहीं है, पहले ज़माने में जो है ये आजकल ये ब्लेड वाला जो है जो शौर करता है आजकल ब्लेड वाला यूज़ करता है, पहले जो है ऐसा इस ब्लेड वाला यूज़ नहीं है, वो उपयोग क्या करते हैं एक चुराई करते हैं उसको जो है, हाँ वो एक बेल्ट जैसा रहता है उसमें जो कर कर करके करता है, वैसा इसको जो है इतना साफ करके रखते हैं जीव को, हाँ करके जो है उसको साफ करके रखते हैं, उसमें नमक ज़्यादा है तो नमक ज़्यादा है, कम है तो कम है, वो गला नहीं तो गला नहीं है, वो जो है कच्चा है तो कच्चा है, ये सब जो है हर एक विषय में, हर एक विषय में, इसलिए क्या कह रहे हैं स्वाद्वन्नम न तु याच्यताम, स्वाद्वन्नम मुझे वैसा चाहिए मुझे ऐसा चाहिए करके जो है स्वाद्वन्न को जो है प्रार्थना मत करो, विधिवशात प्राप्ते न संतुष्यताम, अपना प्रारब्ध के अनुसार जो भी आता है उससे तृप्ति पालो, ठीक है। तब क्या करना है, औदासीन्यम भीप्सिताम, उसके लिए क्या करना है उदासीनता को जो है बहुत प्रेम से जो है पकड़ लेना चाहिए, मतलब कोई भी विषय को जो है उदासीन रूप में देखना है, जो हर्ष विषाद मतलब आप जो है विधिवशात प्राप्ते न संतुष्टताम कह दिया है, अच्छा एक जो है मुझे गुलाब जामुन पसंद है, अभी समझ लो गुलाब जामुन पसंद है, गुलाब जामुन मैं बता रहा था ना गुलाब जामुन आज, हाँ ऐसा जो है गुलाब जामुन का जो है खुद बहुत खुशी होता है, और यदि जो है दूसरा कोई बालशाही, किसी को जो है बालशाही पसंद है, बालशाही जो कैलाश मंडलेश्वर थे दशम पीठाधीश्वर विद्यारण्य महाराज उनको बालशाही पसंद है, डायबिटीज है मगर खा नहीं सकते हैं, बालशाही पसंद है, तो जब भी जाके उनसे पूछते हैं महाराज जी आज भंडार है क्या मिठाई, बालशाही बनाओ, हाँ बादशाह बनाओ, तो लोगों को है बादशाह आज भी मैं सोचा इमरती कुछ मिलेगा, हाँ अभी जो है वो बादशाह उनके लिए अच्छा लगेगा मगर इनको जो है अच्छा नहीं है, तब जो है आज भी बादशाह, ये नहीं होना चाहिए विधिवशात, मतलब आपको गुलाब जामुन मिल गया तो खुद पढ़ना या जो बादशाह मतलब छूट पढ़ना, ये दोनों नहीं होना चाहिए, विधिवशात प्राप्त है ना संतुष्टताम, ठीक है। उदासीन उसमें जो उदासीनता प्राप्त करना है, ठीक है। आगे जो है जन कृपा निष्ठुर्यम उत्सृज्यताम, जनेशु कृपा निष्ठुरता उत्सृज्यताम, जन के प्रति जो कृपा और निष्ठुरता दोनों को छोड़ दो, मतलब अपने जो रास्ता से हटके जाके उनको जो है कृपा करना है, या अपने से रास्ता से हटके जो है उनको निष्ठुरता उनमें कठिनाई दिखाना है, कठोर शब्द से या कठोर व्यवहार करना है, ये दोनों नहीं बताया है, क्या है अपना रास्ते में चलते वक्त अपने लिए बाधा रूपी जो भी कृपा है, अपने लिए बाधा रूपी जो भी विषय है उसमें कठोरता
वो जो है पालन करना है नाती है, या जन कृपा नैष्ठुर्य मुत्सृज्यता, दूसरा अर्थ भी, क्योंकि वहां एक उदाहरण दिया था क्या है, वो जो सिर के लिए जो है ईंट लगा के जो सोने वाला, वहां पर क्या है जन के कृपा और निष्ठुरता, जनेशु छोड़ दो, जन का कृपा और निष्ठुरता, जन जो है हमारे ऊपर कृपा करे, हमारे ऊपर जो है निष्ठुरता नहीं रखे, ये बात मत, इसका जो है चिंता ही नहीं होना चाहिए। तो दुनिया कुछ तो बोलते रहता है, उसके बारे में सोचो मत, औदासीन अभीप्सिता उसके साथ संबंध करके लेना है, शीतोष्णादि विषक्यता, क्योंकि दुनिया जो है मान अपमान जो है समान है, तो होता ही रहेगा, समान मतलब होते ही रहता है, तो उसको जो है समान रूप में, वो समान विषय है, ये कभी जो है मान कभी अपमान होते रहेगा, उसमें क्या होना चाहिए, विषक्यता विशेषेण सहन भाव जो है लेके आना है, ठीक है। न तो वृता वाक्यम समुच्चार्यता, बेकार की बात ब्रह्म के बारे में छोड़ के बाकी दो भी बेकार की बात उसको मत करो, ठीक है। अभी तक जो हुआ था ये देख चुके हैं, आगे क्या बता रहे हैं, ये कांदे सुखमास्यताम, अकेले जो है रहना है, इसको सब विस्तार से देखते हैं, एक जो है झलक देख लेते हैं, ये कांदे सुखमास्यताम परतरे चेतस समाध्यतम, और परतर सबसे जो श्रेष्ठ वो जो परावर ब्रह्म जो है उस पे, परावर वहाँ पर कहे यहाँ परतर कहा है, तो वो परावर ब्रह्म में जो है चित्त को समाधान करना है, चित्त को स्थापित करना है, ठीक है। पूर्णात्मा सुसमीक्षता, पूर्णात्मा वो परमात्मा को जो है सुष्टु समीक्षताम, बहुत बढ़िया से सुष्टु सम्यक ईक्षताम, देखना नहीं है सम्यक ईक्षताम, ढंग से देखो, ढंग से मत देखो, बढ़िया ढंग से देखो, सुष्टु सम्यक ईक्षताम, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, ये जगत जो दिखाई दे रहा है उस जो ईक्षण के द्वारा, तद ईक्षण द्वारा बाधितम दृश्यताम, ये जो जगत बाधित हो गया है ऐसा समझ लो, मतलब बाधा सामानाधिकरण्य नामक एक विषय वहाँ पर समझाएंगे, मतलब देखते वक्त ही वो जहाँ पर जैसा देखते हैं वहाँ पर ही वैसा ही जो है उसका अस्तित्व निराकरण है, तो उस रूप में जो है वहाँ पर व्यवहार को चलाओ, उसमें सत्य बुद्धि मत लेके आओ, क्योंकि परदोषण क्या है, परदोषण ये सब क्या है, सत्यत्व बुद्धि लेके आ जाता है। आप किसी के बारे में दोष बता रहे तो मतलब क्या है, वो है, वो सत्य है, ऐसा आप स्वीकार कर रहे हैं, तो ये मत रखना है, जगत इदम तत्भर, जगत के बारे में भी सत्यत्व बुद्धि लेके आने का कोई जरूरत नहीं है। प्राक कर्म प्रविलाप्यता, और पहले जितना कर्म किया है उसको तो भोगना ही पड़ेगा, प्रारब्ध कर्म को छोड़ के बाकी सब जो है ज्ञानाग्निना सर्वकर्माणि भस्मास कुरुते, ऐसा करके जो है ज्ञानाग्नि के कारण बाकी सब कर्म छूट गया है, मगर ये प्रारब्ध कर्म क्या करना है उसको भोग के ही जो है हम लोग लय कर सकते हैं, इसलिए प्रविलाप्यताम चिति बलात् नाप्युत्तरै सृष्ट्यताम, चैतन्य जो ज्ञान के बला, चिति ज्ञान, ज्ञान के बल के कारण क्या है, नापि उत्तरै ही, आगे जो कर्म कर रहे उसलिए उससे भी जो है कोई संबंध नहीं रखे, और प्रारब्धम तु भुज्यताम, जो प्रारब्ध कर्म है उसको जो है भोगते रहना बस उतना ही है, और प्रारब्धम भोगते रहना मतलब उसके बाद क्या करना है, कुछ नहीं करना है, कर्म जो है जो आ रहा है हमारा कर्म उसको जो है अनुभव करते, अथ पर ब्रह्मात्मना स्थीयताम, ब्रह्मात्म स्वरूप मतलब ये जो प्रारब्ध है, कितना तक प्रारब्ध है उतना तक जो है अनुभव करना ही पड़ेगा, दूसरा रास्ता नहीं है। प्रारब्धम तु भुज्यताम, प्रारंभ छूट गया, फिर प्रारब्ध प्रारब्धम्त्य भुज्यताम, जब भी प्रारब्ध आता है तब जो है उसको भोगना ही पड़ेगा, दूसरा रास्ता नहीं है, तो प्रारब्ध हो गया, भी प्रारब्ध नहीं है, छूट गया, बंद हो गया, खत्म हो गया, अभी क्या है, वहीं जो है गिर जाते हैं शरीर, तो उस समय क्या है, अतः पर ब्रह्मात्मना स्थीयताम, अभी तक जो है ये शरीर रूपी जो व्यवधान के कारण अब ब्रह्म में नहीं है, ब्रह्म में नहीं है बोल के जो दिखाई पड़ रहा था दूसरों को कम से कम, वो भी नहीं है, अच्छा ब्रह्मात्मना स्थितम, ब्रह्मात्म स्वरूप से वो ब्रह्म स्वरूप से ही जो है स्थित हो जाइए, ऐसा जो है वहाँ पर बताएंगे, आगे जाके जो जो विषय है वो अंतिम श्लोक का उसको प्रतिपद देखेंगे बाद में। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति।